आए तब क्या क्या प्रॉब्लम था आपका, क्या अनुभव रहा यहाँ का? हाँ, मेरे घुटने में बहुत ज़्यादा समस्या थी और पाँव बैक भी नहीं हो रहा था पीछे की तरफ। और अभी मेरे को 2 दिन में काफ़ी रिलीफ मिल गया, पीछे बैक भी हो रहा मेरा पाँव और मुझे अच्छा भी लग रहा, बहुत अच्छा लग रहा। मेरे पाँव का दर्द भी ख़त्म हो गया लगभग। ये दर्द कितना पुराना था मैडम आपका लगभग? दर्द मेरे को दिवाली पे पहले हुआ था और उसके बाद में अभी फिर हुआ था ये। अच्छा, क्या शुभ नाम है आपका? भावना वर्मा। कहाँ रहते हैं? मैं वैसे रतलाम रहती हूँ और यहाँ रतलाम एसडीओपी ऑफिस सेलाना में काम करती हूँ। ठीक।